क्या आप भी स्टॉक मार्केट में ट्रेड करते हो या स्टॉक मार्केट में ट्रेड करना आपको पसंद है? तो आज मैं आपको एक ऐसे प्लेटफॉर्म के बारे में बताने जा रही हूं जहां आप इंडियन ही नहीं बल्कि यूएस स्टॉक में भी ट्रेड कर सकते हो। वुल्फ सीएफडी। वुल्फ सीएफडी आपको देता है 100 से भी ज्यादा स्टॉक्स में ट्रेड करने का मौका और साथ ही आपको मिलता है 100 टाइम्स मार्जिन ऑन इंट्राडे स्टॉक्स ट्रेडिंग अकाउंट। इतना ही नहीं, वुल्फ सीएफडी पर हर दिन एवरी फिक्स डिपॉजिट पर आपको मिलता है 20% इंस्टेंट बोनस और साथ ही वुल्फ सीएफडी पर 24/7 डिपॉजिट एंड विड्रॉल का प्रोसेस भी आपको मिलता है जो कि बहुत सिंपल है। सो व्हाट आर यू वेटिंग फॉर? आज ही विजिट करो www.wolfcfd.com पे अपना अकाउंट क्रिएट करो एंड चूज वुल्फ सीएफडी एज योर ट्रेडिंग पार्टनर।